हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल किरण ब्लॉग चैनल में से दिल सब लोग का स्वागत करता हूं। हम जा रहे हैं अभी सिंह अंकल के साथ पास में। ये हमारा रॉयल एनफील्ड है, इसको सर्विसिंग करना है। आप लोग देख ही सकती हो ये सब सामान हम ले लाए हैं। मोबिल लाए हैं, एयर फिल्टर, मोबिल फिल्टर, ये सब सामान लाए हैं। अब दिख रहे हो, ये एयर फिल्टर है जेन्युइन वाला, 220 रुपये का। ये है मोबिल फिल्टर जेन्युइन वाला, इसका दाम 80 रुपीज़। ये मोबिल, और ये तो सामान है यहाँ पे। तो जो सेल कवर बोलता है, ये ख़राब हो चुका था हमारा, इसलिए ये लाए हैं लगाने के लिए। ये इंस्टॉलेशन करेंगे। दोस्तों आप लोग वीडियो बने रहिए। हम जा रहे हैं सिंह अंकल के पास में, उसके बाकी डिटेल्स आप लोग को देते हैं। थैंक यू। दोस्तों हमने सिंह अंकल के पास में आ गया। ये हमारा बाइक का काम अभी चल रहा है, लोग देख ही सकती हो। इधर में ब्रेक शू डालने वाला है, और इस टायर का जो बेरिंग भी गया हुआ है, वो देख सकती हो। आप लोग देख ही रही हो कितना अच्छी तरह से साफ कर रहा है अभी। ये हमारा ब्लॉक बन रहा है। इस ब्रेक शू को डालने वाले हैं जेन्युइन वाला, आप लोग देख सकती हो। 350 दाम है इसका। तो देख रहे हो, अंकल ने मोबिल डाउन दे दिया है अभी। ये फिल्टर जेन्युइन वाला लगा रहा है, अभी खोल रहा है। दिख रही है आप लोग कितना गंदा हो चुका है ये पुराना वाला। दोस्तों देख रही हो, सेल्फ कवर लगा रहा है वही अंकल जी ने। इंस्टॉल हो चुका है अभी सब। दोस्तों आप लोग देख ही रहे हो, हमारा बाइक रेडी हो चुका है अभी। सर्विसिंग कंप्लीट हो चुका है। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना। आज जिस बाइक को बाइक सर्विसिंग करना है, इस अंकल से आके करवा सकता है ऑटोमेकर से। डीलर के पास में ही है, वो बाहर में कराता है। आपके इस अंकल से आके करा सकता है। थैंक यू।